दोस्तों हिचकी तो हम सभी को आती है, पर फिर वह कुछ समय बाद चली भी जाती है। क्या आप जानते हैं कि चार्ल्स ऑसबॉर्न को जो हिचकी आई वो पूरे 68 दिनों तक रही, जिस कारण उन्होंने सबसे लंबे समय तक रहने वाली हिचकी का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। बीबीसी न्यूज के अनुसार जब उन्होंने हिचकी लेना शुरू किया था तब वे 1 मिनट में 40 बार हिचकी लेते थे, जो कि धीरे धीरे घटकर 20 बार पर मिनट हो गया था। सन 1991 में उनका देहांत हो गया, पर दोस्तों उन्होंने अपने लाइफ के 97 ईयर्स का 70% टाइम हिचकी लेते हुए ही गुजार दिया। तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से कुछ नया जानने को मिला हो तो इसे लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।